राम राम जी सभी को। तो भाइयों, आज की इस वीडियो के अंदर 3 वीडियो है, 2 धर्मेंद्र हुड्डा की और तीसरी मासूम शर्मा के लिए। पहली वीडियो में धर्मेंद्र हुड्डा ने मासूम शर्मा का और हैरी लाठर का समर्थन किया है। दूसरी वीडियो में जो हांसी धाम वाला बाबा है, उसका सगा भाई। अरे बात सुनो, बहुत सुंदर है, बहुत सुंदर है, बात सुनो। बात नहीं तो कमीज तो बहुत बोल, कमीज तो बोल। ना ये बोल दिया, बहुत मारा है आप अपने फोन से। क्यों करवाओगे बात? अरे फोन क्यों कराई? सुन ले, एक बात सुन ले भाई, जो भी है इसमें प्रोग्राम नहीं करवाया है, ये सारे भाई बैठे हैं। बात सुन लो। कौन बोल रहे हैं सर? जो भाई मेरा मतलब बोला कि आपने देखा होगा मीडिया में बहुत चल रहा है, जिसने धर्मेंद्र हुड्डा को गालियां दी थी उसको क्यों पीटा गया, उसके ऊपर है। तीसरी वीडियो मासूम शर्मा का एक सॉन्ग आया है तत्वदर्शी, उसके ऊपर है, क्योंकि बहुत सारे भाई बहनों को समझ नहीं आया आखिर चल क्या रहा है। तो एक बार अभी आप धर्मेंद्र हुड्डा की पहली वीडियो देखो, फिर दूसरी वीडियो बहुत जरूरी है, उसको बिल्कुल भी स्किप मत करना। इसके बाद आगे की बात करेंगे। राम राम भाइयों, यह वीडियो है हैरी लाठर के लिए, मासूम शर्मा के लिए। ये दोनों अपने खास भाई हैं, वक्ती खास। तो समझ गए होगे तुम, आज गाना भी आया है। और हैरी लाठर भाई है जो यो राइटर है भाई, इसने गाना लिखा है, एक गाना लिखा है जो आज रिलीज होया है, मासूम शर्मा ने गा रखा। तो इसके पास, हैरी लाठर के पास आज धमकियां आ रही हैं सुबह से आश्रम की तरफ से, और जान से मारने की धमकी, यूट्यूब से गाना हटा देना, देख लेंगे, ये कर दें। भाई हैरी लाठर बात इसी है, ये जितने भी मेरे खिलाफ वीडियो बना करते ना, इनका फोटो लाऊंगा। सारे वीडियो बनाते हैं भी दोहरा गनमैना ने खड़े कराए हैं, इनकी औकात को है। एक काल छतरी बन रहा था हॉस्पिटल में, लोटा ठा लिया, हाल चाल तो पूछा हो कितने टाके आ रहे, क्या होया। मैंने थर तक कही थी इतना ही बोलिया करो, जितना बर्दाश्त कर सको, छतरी ना बनया करो। रही दूसरी बात है, हैरी लाठर भाई कोई तरह स्क्रैच भी मार दे तो बता दिए, मेरा नंबर है, मेरा नंबर दे दिए, ठीक है। इन कुत्ते बिल्लियां डरने की जरूरत ना। तुमने गाना एक नंबर का लिख दिया, अरे एक सप्ताह बाद दूसरा गाना हो रहा होगा और जबरदस्त है। तुम लागे रहो भाइयों, पाखंडवाद जड़ तक खत्म कराएंगे। अरे छोटी मोटी घटना जीवन में होती रहे हैं। मैं तो इन नई सा दिखू हूँ जो कर ऊपर वाले ने भूत नहीं दिखा करे। कुछ भी बात हो जाए, किसी दौर फोन कर दियो, थाने में खड़े हो जा, धमकी आ गई, किसी दौर रोंग कर दिया, कोई रिकॉर्डिंग कर ले है, फिल्म चल रही है अभी। बावड़ा बना रखा सौदा, बावड़ा पूरे दिन। इन देखोगे ना, आश्रम के जितने चेले चपटे जो भी सौदा है, पूरे दिन धर्मेंद्र हुड्डा, धर्मेंद्र हुड्डा, धर्मेंद्र हुड्डा। तो मैं इसलिए कहूँ, मैं स्वयं परमात्मा हूँ। जितना याद में ये मन न करे हैं, इतना उसने भी नहीं करते होंगे। अरे एक बात हो रहे, देखिए जो करियो चाल ना न्यू रोड पर गनू चलाऊंगा, इनने एक ने भी ना बोल सकता। सारे के फोटो हैं। मेरी लड़ाई इन तक है ना, कुत्ते बिल्ली है, ये तो इसे है जो नगर पालिका है, लड़ाई होगी। ये रोड पर बैठे और बेखारी है, ये मैं रोड पर चलता चलता इन बेखारिया ने पीटूंगा, इन न पीटूंगा, लोग नु कहेंगे भाई तेरा यो ले लागे इन बेखारिया गेला लड़ाई। तो भाई मेरी लड़ाई उन गेला है, उन निपटूंगा। ये देख कुत्ते बिल्ली है, दिहाड़ी के हैं, गरीब मजदूर जो कर खीर वाले हैं, इनका कोई लेवल नहीं है। सारे भाई तरह। अभी धर्मेंद्र हुड्डा की दूसरी वीडियो देखो, इस वीडियो को लास्ट तक देखना। राम राम भाइयों, काल की एक मीम बना रखी है, धर्मेंद्र हुड्डा को दी गाली। चैनल अब चल रही धर्मेंद्र हुड्डा को दी गाली, या चल रही होगी, तुमने देखी होगी, धर्मेंद्र हुड्डा दी गाली। बात इसी है, यो मामला क्या था, यो कुत्ते का पहला उड़ा गेट के ऊपर खड़ा था, और यो उसका हसियाले का सगा भाई है। तो गेट के ऊपर खड़ा था, तो लोग नु बोले भाई याडे तो साइड होले, प्रोग्राम करवा रखा, जाने दे। तो यो न्यू बोला, लोग आता है, वो वीडियो भी दिखाऊंगा, लोग आता न्यू बोला यार कोई प्रोग्राम नहीं है, यार कोई प्रोग्राम नहीं करा रखा, गेटा पे लोग ला दिए, सब नु बेरा पट गया ना, सारे लोग उड़े पहुंच गए। तो नु बोला कोई प्रोग्राम नहीं, प्रोग्राम था, कैंसिल हो गया। तो इस कुत्ते ने उड़ा लोग का गिल्ला बदतमीजी करी। देखो लोग इस तनु को ही पाखंडवाद खत्म कराने के लिए आए, प्रोग्राम होगा तो इसका न्यू होगा। पाखंडवाद थोड़ी खत्म होया अगर हमारे आश्रम में न्यू चल लगा। तो लोग इसका मारे, क्यों मारे? मैंने रीजन किया था, पाछले भी 20 साल की छोरी के लाइन रेप कर दिया था, कमरे में पकड़ा गया था। यो 20 साल की छोरी के लिए ये क्या कर रहे हैं, जितनी माँ बाण बेटियां हो ना उड़ा, देखो उनकी माँ बैठी हो
सत्संग में जो इन लेका हुआ है अपनी माया ने दादिया ने, तो उनकी छोरियां ने साइड में बैठा दें, तो उसके लिए पकड़ा गया। तो इसके मारे लोग कल नु बोले तू क्या चौधरी बन रहा है यार, तू किस लिए आ रहा है, तू बता ने। तो लोग ने इसके बाल पकड़ गए अच्छे मारे, तो इसने डीएसपी दौर फोन करके सारे पुलिस अधिकारी उड़े बुला लिए। तो क्या करे, जो भीतर लोग थे ना उन तक कही जी माहौल खराब हो सकता है, रामपाल के लोग घुस गए यार, ये समाजियों की रामपाल वालों की हो रही थी, इसकी प्लानिंग क्या थी, उड़ा माहौल खराब करके न्यू कह दे रामपाल वाला यार ये समाजिया की हो जाए, अड्डा दंगे हो जाए। इसने पूरी फिल्म तारी, प्रोग्राम कैंसिल करानी थी। और फिर जो साधु संत आ रहे थे जिनकी मीटिंग हुई वह अंदर हॉल में घुसा के बाहर जो आम पब्लिक थी वह बाहर खड़ी कर दी इन कुत्त्या ने। तो मैंने इस दौरान जब मनारिया समाजिया तो बात करने लग रहा था, कुत्ते दौरा था फोन भी क्यों कर रखा था मैंने, उन तो बात करूँ था। तो बात करते करते वो बोले और रेपिस्ट तो याडा बैठा है, फोन करते करते बोला रेपिस्ट तो याडा बैठा है, मैं कुत्ते के पहले तो फोन दो, फोन देती है सीधा, यो तो बोले अपना उल्टा। पहले तो चलो गाल तब शुरू में मैंने दी थी इस तरह अच्छी बूंदी, फिर बोला ढंग तक बोले, फिर इसने गाल दे दी, कोई बात को नहीं। लेकिन बात यह थी, मेन बात क्या है, कुत्ते के पहले जब थारे बस की नहीं था तो लोगों की भावनाओं से क्यों खेले, लोग बुलाने नहीं थे, एक दिन पहले वीडियो डाल देते हमारे बस की नहीं है, तुम बेके हो, 70 लाख रुपये तुमने लिए हैं, थारा सारा पर्दा पास करूंगा, और तुम इसलिए छोड़े थे पाछली बार, लोग कहे थे कुत्ते छोड़ने के लिए, ये इसलिए छोड़े थे, नु कहे थे भाई हम पाखंडवाद की लड़ाई में थारे साथ हैं, इन माफी मांगी थी, अरे नु कही थी बाण बेटिया ने लेकर बहुत बड़े बड़े फैसले आड़े तक रहते, नाश्रम बहुत थे, खुले मैदान में कराता मैं प्रोग्राम, और बहन के दिन प्रोग्राम तो मैं फिर कराऊंगा, बढ़िया प्रोग्राम कराऊंगा। और जो मीम बनाओ ना, मैं इन तनु को हूँ, इनकी 7 पीढ़ी है, औकात को ना ये मेरे तलड़ ले या मेरे तगाड़ दे दे, 7 पीढ़ी पाछली 7 पीढ़ी इनकी औकात को ना हिसाब कर दूंगा, मुंह जो खुले है ना इसने बंद करूंगा, सारा देश देखा जब वो बंद होगा। अभी मासूम शर्मा की बात करते हैं। मासूम शर्मा का एक नया सॉन्ग आया है जिसने रामपाल के चेलों के आग लगा दी है। ये सॉन्ग हैरी लाठर ने लिखा है। इस गाने में पाखंडियों को और उनके चेलों को खींच कर धोया गया है, खासकर रामपाल को। इस गाने में बताया हुआ है कि कैसे रेप केस में जेल काटे हुए आदमी को लोगों ने भगवान समझ रखा है। पाखंडियों के चक्कर में आकर लोग असली भगवान को भूल चुके हैं। ये पाखंडी श्री कृष्ण को चोर बताते हैं और खुद को भगवान। साथ ही इस सॉन्ग में यह भी बताया हुआ है कि एजुकेटेड लोग इन पाखंडियों के चक्कर में कैसे फंस जाते हैं। जो खुद रेप केस में सजा काट कर आए हैं वो कैसे दुनिया को वेदों का ज्ञान देंगे। साथ ही जो लेडीज इन पाखंडियों के चक्कर में आती है उनके लिए भी मासूम शर्मा ने गाने में बोला है। साथ ही इसमें सच्चे साधु संतों के बारे में भी बताया गया है, जो लोग दिल से गौ माता की सेवा करते हैं और दिल से भगवान की पूजा करते हैं। तो बहुत ही अच्छा सॉन्ग है, इसका नाम तत्वदर्शी है। इस सॉन्ग का राइटर हैरी लाठर है, एक बार सुनना जरूर। तो आपका आज की इस वीडियो पर क्या कहना है, कमेंट करके जरूर बताना। हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट का लिंक कमेंट सेक्शन में पिन किया हुआ है, फॉलो जरूर कर लेना। जल्दी मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। जय बजरंग बली, जय श्री राम, धन्यवाद।